आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम आ रहा है कि मशीन जाकर के सीधे सेटल पे लग रही है। देखिए पूरा सेटल पे लग रही है, एकदम सेटल से एकदम टेढ़ा होते हुए अंदर जा रही है। देखिए डायरेक्ट सेटल से बाहर आ जा रही है। देखिए इस तरह से, जिससे क्या हो रहा है कि सुई बार बार तोड़ रही है, फिर सुई बार बार टेढ़ा हो जा रहा है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है? क्योंकि ये जो सुई वाली जो रड है ये बहुत ज्यादा नीचे आ गई। तो इसे ठीक करने के लिए आपको सुई को पहले सबसे नीचे कर लेना है। सबसे नीचे कर लेने के बाद ये छेदा के अंदर एक नट आ जाता है, उसे ढीला कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे ढीला कर लिया है। ढीला कर लेने के बाद आप लोगों को इसे सेट कितने पे करना है? तो सेट उतना ही पे ही करना है जितना आप लोग को वीडियो पे दिखाया जा रहा है। ये देखिए बस इतना पे ही मशीन को सेट कर देना है आप लोग को। इतना पे ही रख के ये वाला जो नट है आएगा यहाँ नीचे, आप लोग उसे टाइट कर देना है। ये जो प्रॉब्लम जो है 100% सही हो जाएगा।